गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स सकाल गुरुत्वपूर्ण खबर में पुणी थे आपण मानक स्वागत करछि मोजित। तो फ्रेंड्स प्रत्येक दिन भली बहुत गुड़े बचा बचा खबर सहित जहाँकि योजना निजुक्ति नुआ नुआ बड़ बड़ घोषणा सहित राजनीति भली गुरुत्वपूर्ण एक खबर भिडियो रही महामारी केते आक्रांत केउ जिलू केते सुस्थ होती संपूर्ण खबर आम यह भिडियो मध्यम रही। तेणु आपण मैंने 2 मिनिट अधिक समय दे यह वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु एवं आज दिन खबर जानापी आपन को कौन भिडियो किंबा न्यूज पेपर देखा पड़ोनी से चलतु डेरी नक भिडियो पर नजर पकईबा। नजर पकड़ा पूर्व जदि आम चैनल नुआ हो भिडियो देखुं तो तले दिखाई नाली रंगर सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर पाखर घंटी चिन्ह को देवे ऑल नोटिफिकेशन दबाई दिंतु कारण प्रतिदिन एमती लेटेस्ट अपडेट हेल्पफुल वीडियो सर्वप्रथम पाइबापी आम सह जोड़ हो रही था जहाद्वारा आम जब नुआ वीडियो आणव आपण पाखे पहुँच सर्वप्रथम। नंबर 1 बदलिला स्कूल मिश्रण निष्पत्ति 20 नुआ 15 कम पिला थिबा स्कूल हेब मिश्रण। राज्य में स्कूल मिश्रण निष्पत्ति को बदल राज्य सरकार तेबे शेड्यूल एरिया स्कूल निष्पत्ति बदल सरकार जहाँफल 20 नुआ एणिकी 15 कम पिला थिबा स्कूल मिश्रण हेब बोली निष्पत्ति नहीं एवं शेड्यूल एरिया एभली पाखापाखि 3000 स्कूल रहिबा बोली सूचना देइछन्ती विद्यालय गणशिक्षा मंत्री समीर रंजन दास। एवं एथि सहित गतकाली विधानसभा स्कूल बंद निष्पत्ति को नहीं विरोधी हट्टगोल पर विद्यालय गणशिक्षा मंत्री समीर रंजन दास उत्तर रखी कहते जे उद्देश्यमूलक भाव सरकार स्कूल बंद करना तेबे आईन बाहर को जाई कौन कार्य करा जाए नहीं तेबे छोट छोट स्कूल को एकत्रीकरण कर बृहत स्कूल करा जाई पारिले शिक्षक वातावरण और गुणात्मक शिक्षा वृद्धि पाइब बोली गणशिक्षा मंत्री समीर रंजन दास यह विधानसभा कहते। नंबर 2 जनवरी 1 टोल प्लाजा फास्टैग बाध्यतामूलक। उत्तर प्रदेश में 2021 जनवरी 1 समस्त 4 चकिया जानवाहन फास्टैग को बाध्यतामूलक जारी कराई। तेबे डिजिटल चैनल्स को प्रोत्साहन देवाई केंद्र सरकार देशर समस्त टोल प्लाजा नगद कारबार को संपूर्ण रूपे हटाई। तेबे डिसेम्बर 31 सुधा केंद्र सरकार फास्टैग 100% व्यवहार करने को चाहते एवं जदि गाड़ी मालिक से गाड़ीर फास्टैग न लगाती तेबे जनवरी 1 से असुविधार सम्मुखीन हो पारती एवं नवेम्बर 15 केंद्र सरकार सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय एने अधिसूचना ऑलरेडी जारी करिसेंती। नंबर 3 आसिला एलपीजी सिलिंडर को नहीं बहुत बड़ खबर। एलपीजी सिलिंडर व्यवहार करने समय सावधानता अवलंबन करने उचित एवं अनेक समय एने दुर्घटना घटवा खबर सामना को आसी थाए। तेबे एलपीजी सिलिंडर होइतिबा दुर्घटना जोगो परिवार सदस्य आहत हो पारती किंबा मृत्यु घटीपे तेबे यह सहित घर संपत्ति नष्ट हो तेणु एभली क्षेत्र में एलपीजी सिलिंडर पर एक इंश्योरेंस कवर संपर्क जाना उचित जहाँकि भविष्य में एभली अप्रत्याशित स्थिति को सामना कर सहज हेब। तेबे एथिरे मृत्यु घटिले 6 लाख टंका प्रति व्यक्ति को एक्सीडेंट कवर मिलिबो एवं मेडिकल खर्च कवर 30 लाख टंका हेब जो सर्वाधिक 2 लाख टंका प्रति व्यक्ति को मिलिबो एवं घरे प्रॉपर्टी क्षति हेले ग्राहकों को रजिस्टर घर उपर प्रति मामलें सर्वाधिक 2 लाख टंकार कवर मिलिबो। नंबर 4 सीबीएसई द्वादश श्रेणी प्रैक्टिकल परीक्षा पर तारीख घोषणा। द्वादश श्रेणी प्रैक्टिकल परीक्षा पर सेंट्रल बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन सीबीएसई गतकाली तारीख घोषणा करिछि। तेबे जनवरी 1 तारीख रु 8 तारीख पर्यंत सीबीएसई द्वादश श्रेणी परीक्षा अनुष्ठित हेब। तेबे यही तारीख रे प्रैक्टिकल परीक्षा हेबार संभावना रही बोली सीबीएसई कहिछि एवं मात्र वास्तव में केबे परीक्षा हेब परवर्ती समय सीबीएसई एथिबे स्पष्ट भाव में घोषणा करिबो एवं परीक्षा पई बोर्ड एसओपी जारी करिछि एवं स्कूल गुडिक परीक्षा पई तारीख सब पठाजिबो बोली सीबीएसई कहिछि। तेबे बोर्ड तरफ जड़े पर्यवेक्षक प्रैक्टिकल परीक्षा एवं प्रोजेक्ट इवैल्यूएशन पई नियुक्त रहिबे एवं प्रैक्टिकल परीक्षा गत वर्ष भली उभय आभ्यंतरीण और बाह्य परीक्षक रहिबे। नंबर 5 घनीभूत होउछि लघुचाप क्षेत्र 24 घंटा अवपातर रूप नेब। दक्षिण पूर्व बंगोपसागर सृष्टि लघुचाप क्षेत्र घनीभूत होउछि तेबे परवर्ती 24 घंटा अधिक घनीभूत होई अवपात रूप नेब। तेबे अवपात रूप नेबार 24 घंटा भितर अधिक घनीभूत होई घूर्णिझड़ सृष्टि हेब। तेबे उत्तर पश्चिम को मुहाई आसंता नवेम्बर 25 तारीख सुधा तमिलनाडु और पुडुचेरी उपकूल छुईब एवं दक्षिण पूर्व बंगोपसागर सृष्टि लघुचाप प्रभाव में राज्य में 24 घंटा मध्य प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबार पूर्वानुमान करिछि आंचलिक विज्ञान केन्द्र। तेबे नवेम्बर 25 रु 27 तारीख पर्यंत राज्यर विभिन्न जिले में वर्षा पाई येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग एवं भारतीय पाणीपाग विभाग पक्षरु कहुछि जे आगामी 24 घंटा मध्य अवपातर रूप नेब लघुचाप।
नंबर 6 राज्य में पुणी बढ़िया पेट्रोल और डीजेल दर। पेट्रोल और डीजेल दाम लगातार भाव में बढ़ी चली। तेज अंतर्जातीय बजार में औषधित तेलर दाम बढ़ुवर पेट्रोल और डीजेल दाम बढ़ी। तेज रविवार पेट्रोल लिटर पिछा 8 पैसा और डीजेल 19 पैसा वृद्धि घटी और लगातार 3 दिन हेब तेल दर बढ़ुवा नहीं देखा मिली। तेज लगातार 3 दिन में पेट्रोल 40 पैसा वृद्धि होता बेले डीजेल 61 पैसा वृद्धि होती। तेज तेल कंपनी रेट अनुଯାयी राजधानी दिल्ली में पेट्रोल 81 टंका 47 पैसा और डीजेल 19 पैसा वृद्धि हो 71 टंका 7 पैसा होती। नंबर 7 शीत बढ़िया सह बढ़ुची संक्रमण। महामारी टेस्टिंग बढ़ावा को राज्य को परामर्श देला केन्द्र। केतेक राज्य और केन्द्र शासित अंचल में महामारी संक्रमण वृद्धि पाउछि। तेणु महामारी संक्रमण उपरे नजर रखा हेले महामारी नमूना परीक्षा टेस्टिंग बढ़ावा को केन्द्र सरकार सबु राज्य और केन्द्र शासित अंचल को परामर्श देइछन्ति। तेबे केन्द्र स्वास्थ्य मंत्रालय पक्षर जारी विबृति कहुछि जे वर्तमान अमेरिका और यूरोप देश में महामारी संक्रमण बढ़ी एवं भारत में संक्रमण को नियंत्रण में रखा सरकार प्रयास रखिछन्ति। तथापि उत्तर भारत में किछि राज्य में संक्रमण वृद्धि पाई। तेणु महामारी नियंत्रण को रखापी हेले टेस्टिंग को बढ़ावा आवश्यक बोली केन्द्र सरकार समस्त को परामर्श देइछन्ति। नंबर 8 राज्य में पुणी 15 जनक महामारी रे मृत्यु। राज्य पर दुख खबर। राज्य में पुणी 24 घंटा मध्य पुणी 15 जनक महामारी रे मृत्यु घटी जहाँफल राज्य में मोट मृत्यु संख्या 1640 को वृद्धि पाई। एने राज्य सूचना और लोक संपर्क विभाग पक्षर सूचना प्रदान कर मृतकों मध्य 4 जन महिला और 11 जन पुरुष रही। तेज से सुंदरगढ़ जिलूर 4 जन, खोर्धा जिलूर 3 जन, केन्दुझर जिलूर 2 जन, बलांगीर कटक और गंजाम अनुगुल झारसुगुड़ा सम्बलपुर जिलूर जन लेखा प्राण हरिता जमापड़ी। नंबर 9 अन्य धर्म में बह कले मिल 50,000 टंकार प्रोत्साहन राशि। गोटेपटे मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और हरियाणा भली भाजपा शासित राज्य में भल जिहाद विरोध में जोठारे कड़ा आईन प्रणयन करने को निष्पत्ति नहीं। तेज सेठारे उत्तराखंड सरकार अन्य एक धर्म किंबा जाति में बह करुवा दंपति को प्रोत्साहन राशि देवाको घोषणा करछन्ति एवं एने उत्तराखंड सरकार एक स्कीम आनिछन्ति एवं यही धर्मर किंबा जातिर विवाह कले उक्त दंपति को राज्य सरकार 50,000 टंका प्रोत्साहन राशि प्रदान करेंगे एवं जो मानकर विवाह वैध रूपे पंजीकृत होइथिबो सेमानकु ही एही नगद प्रोत्साहन राशि मिलिबो एवं एने राज्य सामयिक कल्याण विभागर जड़े वरिष्ठ अधिकारी सूचना प्रदान करिसंति। नंबर 10 आसिला प्रवासी गरीब श्रमिकों पर बहुत बड़ खबर। महामारी जो धुमे जाइथिबा देशर अर्थनीति को सुदृढ़ करने सरकार पक्षर पुणी थे आर्थिक प्रोत्साहन पैकेज घोषणा कराई। तेबे ग्रामीण नियुक्ति वृद्धि करने और विभिन्न वर्गर लोक आर्थिक सहायता जोगाई देवाई यह पैकेजर व्यवस्था कराई एवं यार ना रही आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना जहाँकि अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण कहते एवं ग्रामीण नियुक्ति वृद्धि करने एवं विभिन्न वर्गर लोक आर्थिक सहायता देवाई सरकार एवं प्रयास जारी रखिंट यह खूब शीघ्र समस्त राज्य में लागू हेबो बोली सूचना रही। तेणुक आपण मैंने आउ किछि दिन अपेक्षा करंतु। नंबर 11 साखी गोपाल मंदिर परिसर में लागू है 144 धारा। पुरी साखी गोपाल मंदिर परिसर में लागू है 144 धारा। तेबे आज नवमी एथिपे आज प्रशासन पक्षर एपरी 144 धारा जारी कराई एवं आज चंदन पोखरी ठारो सिद्ध बकुल पर्यंत कटकणा जारी कराई एवं एथिसह मंदिर चारिपटे 200 मीटर पर्यंत यही धारा लागू हेबो एवं 25 तारीख बड़ एकादशी पर्यंत 144 धारा बलवत्तर रहिबा बोली प्रशासन कहिछि एवं अला नवमी रे राधा पाद दर्शन पर प्रतिवर्ष हजार हजार श्रद्धालुओं भिड़ होइतै किंतु ए वर्ष महामारी पर एभली कटकणा लागू करिछि प्रशासन। नंबर 12 आसिला महामारी टीका को ने बहुत बड़ा खुशी खबर। महामारी टीकार परीक्षण प्रक्रिया एवं सारा विश्व में जारी रही। तेबे ब्रिटेन, अमेरिका और रूसिया समेत अन्य देशर अनेक कंपानी विश्व को महामारी मुक्त करने अविरत प्रयास जारी रखिंट। तेबे हैदराबाद में अवस्थित भारत बायोटेक मध्य गोटे जहाँकि यह विकास में जड़ित एवं भारत बायोटेक यही मासर आरंभ में तृतीय पर्याय परीक्षा आरंभ करिछि। तेबे इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च आईसीएमआर एवं नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी एनआईवी सहयोग में भारत बायोटेक द्वारा विकसित होइतिबा कोवैक्सीन होछि भारतर स्वदेशी महामारी टीका एवं भारत बायोटेकर दाबी अनुसार महामारी विपक्ष में कोवैक्सीन अतिक्रम 60% प्रभावशाली हेबो एवं यही प्रभाव आहरी अधिक होइपारे बोली सूचना मिली। नंबर 13
आसिला एबेबे प्रधानमंत्री आवास योजना को नहीं एक बड़ खबर एबेबे आसिला प्रधानमंत्री योजना को नहीं एक बड़ खबर तेबे सहरांचल पर अतिरिक्त 8,000 कोटी टंका केंद्र सरकार तरफ मंजूर हो सारी एवं यह द्वारा 12 लाख अधिक हिताधिकारी किंबा सहर गरीबों को पुणी पकार जोगे देवाई केंद्र सरकार निष्पत्ति नहीं जहाँकि आपण मान बहुत बड़ खुशी खबर एवं सेहीपरि अधा पंतरिया हो पड़ा 18 लाख घर को संपूर्ण कर खाली से नुहे निर्माण काम 78 लाख नियुक्ति सृष्टि हेबो बोली सूचना मिली एवं ये सूचना मिली कि पुणी 2 लाख अधिक हिताधिकारी पुणी यही पक्का मिलवा जाऊँगी जहाँकि आपण मान बहुत बड़ खुशी खबर एवं ये नवेम्बर शेष बेलू कि डिसेम्बर प्रथम सप्ताह पुणी समस्त हिताधिकारी पक्का जोगाई देवाई सरकार लक्ष्य रखिंट। नंबर 14 अनुभव वर्षा विवाद नवेम्बर 23 द्वितीय आलोचना केन्द्रापड़ा सांसद अनुभव महांती और पत्नी वर्षा प्रियदर्शी पारिवारिक विवादर समाधान पर सुप्रीमकोर्ट निर्देश मते अनुष्ठित आपेक्ष आलोचना गतकाली असंपन्न रही तेज बद समाधान बाट बाहर करने को नवेम्बर 23 अपराह 4टा बेले वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग माध्यम पुणी द्वितीय थर आलोचना लगी स्थिर होती तेबे गतकाली द्वितीय दिन 1टारू आरंभ हो प्राय 3 घंटा धरी चली एवं सुप्रीमकोर्ट मध्यस्थता केन्द्र मध्यस्थ पूजा आनंद उभय अनुभव महांती और वर्षा प्रियदर्शी आलोचना करते। नंबर 15 एबे ठारू 2 मास पर्यंत अंधार रहिबो एही सहर 2021 रे देखादेव सूर्य अमेरिकार एपरि एक सहर अछि जेउठारे लोक माने 2 मास पर्यंत सूर्यर रश्मि देखि पारिबे नाही तेबे अमेरिकार अलास्कार लोक माने आसंता 2 मास पर्यंत अंधकार रे रहिबे एवं एही सहर रे जनवरी 23 रे स्थानीय समय अपराह्न 1टारे सूर्योदय रहिबो एवं 65 दिन मध्य स्थानीय सहर आनुष्ठानिक भाव एही अंचल को अंधकारमय रहिबा बोली घोषणा करिसंती तेबे वास्तव में अलास्का ध्रुवीय अंचल में पड़े तेणुक सूर्य एठारे 23 जनवरी देखादेवे एवं उत्तर मेरु रे शीत दिन किछि स्थान रे दिन एते कम जे सेठारे आलोक रश्मि पड़े नाही एवं शीत दिन रे मध्य अंधार रहिते कारण आर्टिकल सर्कर उच्चता अवस्थित हेतु सूर्य पल्य ऊपर को उठिबार सक्षम होई न थाए। नंबर 16 सोशल मीडिया रे अपमानजनक मंतव्य देले 5 वर्ष जेल सहित जरिमाना सोशल मीडिया रे विवादीय मंतव्य देले काको अपमानजनक मंतव्य देले किंबा धमक देले कार्यानुष्ठान हेबो तेबे एने केरल सरकार एक अध्यादेश आनिछंती एवं केरल सरकार को एभली अध्यादेश को नि आश्चर्य प्रकट करिसंती पूर्वतन केंद्र मंत्री तथा वरिष्ठ कांग्रेस नेता बीजेपी चिंतामरम तेबे एलडीए सरकार आनिछंती अध्यादेश जाकि दोषी विरोध में 5 वर्ष जेल सहित 10,000 टंका जरिमाना रही। नंबर 17 42 लाख लोकों को मिलिबो पीवा पानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रविवार दिन उत्तर प्रदेश सोनभद्र एवं मिर्जापुर जिले में 23 जल योजनार शिलान्यास करते तेज वीडियो कॉन्फ्रेंस रे आयोजित एक उत्सव में जोगदे मोदी सरकार कहते जे यही योजना द्वारा 3,500 रु अधिक गाँ पीवा पानी पहुँची पारिबो एवं एथिजों 42 लाख अधिक लोकों को एथिरे सुविधा मिली पारिबो बोली से कहते एवं यही योजना पाई 5,555.38 कोटी टंकार व्यय अटकल प्रस्तुत कराई एवं देश में जनसंख्या बढ़ुथिबारु एबे पीवा पानी समस्या वृद्धि पाउछि एपरि स्थले सरकार पक्षर विभिन्न योजना हाथ को नियायछि एवं सरकार समस्या दूर करने लगी केंद्र सरकार प्रतिश्रुतिबद्ध बोली मोदी कहते। नंबर 18 आसिला एबे कालिया योजना को बहुत बड़ खबर एबे आसिला कालिया योजना को बहुत बड़ खबर तेज जो डॉक्यूमेंट किछि दिन पूर्व स्टेट लेवल पेंडिंग शो करदेला एबे अनेक हिताधिकारी डॉक्यूमेंट एप्रुव हेबारे लगी किंबा एबे कड़ाकड़ी शीघ्र जांच प्रक्रिया सारिबा को सरकार निर्देश देइछन्ती सेतिपे आपण माने चाहिए आपण टोकन नंबर साहाय्य किंबा आपण आधार कार्ड साहाय्य आपण आपण डॉक्यूमेंट को चेक करि पारिबे एवं यही योजना को खूब शीघ्र आर्थिक सहायता बाबद को टंका मिले सूचना रही कहीं सरकार खूब शीघ्र समस्त जांच प्रक्रिया सारिबा को समस्त अधिकारी को निर्देश दे सारी तेणुक आपण मैंने आउ किछि दिन अपेक्षा करंतु कहीं ये जो दिन टंका देवा तार घोषणा हो आम आपको आ गोटे वीडियो माध्यम आम चैनल माध्यम सर्वप्रथम जनईदेवु ताको देखि आप कन्फर्म हो।